बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे सामने एक टीवी पड़ा है चाइना का। इसकी तस्वीर ओके है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही। तो आपने इसे खोलना है और सिंपली पहले आपने इसके स्पीकर्स चेक करने हैं। मीटर की सेटिंग यहाँ पे कर लेनी है जहाँ पे फ्यूज़ चेक होता है, आप देख रहे हैं। तो आपने पहले स्पीकर चेक कर लेना है। उसके बाद अगर स्पीकर्स ओके हो तो उसके बाद हमने आगे जाना है। अगर स्पीकर्स ख़राब हों तो सिंपली स्पीकर्स चेंज कर दें, आपकी आवाज़ ओके हो जाएगी। तो ये हमने इस सर्किट की तरफ आते हैं। तो यहाँ एक रेक्टिफायर लगा होता है जो एम्पलीफायर को वोल्टेज प्रोवाइड करता है, तकरीबन 12-13 वोल्ट। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड आईसी लगा होता है। और ये किट की बैक साइड आप देख रहे हैं, ये आप देख सकते हैं किट की बैक साइड है। तो आपने मीटर को डीसी वोल्टेज पे सेट कर लेना है और इसकी ब्लैक पिन को ग्राउंड कर देना है। तो यहाँ पे वोल्टेज देखेंगे कि कहीं से हमारे वोल्टेज ब्रेक तो नहीं हो रहे, लाइन तो नहीं टूटी या रेजिस्टेंस तो नहीं ख़राब जो इस आईसी को वोल्टेज प्रोवाइड करती है। यहाँ तक हमारे वोल्टेज आप देख रहे हैं ठीक आ रहे हैं। तो यहाँ तक हमारा प्रॉब्लम ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ भी वोल्टेज ओके है, हमारे साउंड आईसी पर भी वोल्टेज आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तो ओके है, नो प्रॉब्लम। तो फिर से क्या प्रॉब्लम हो सकती है, जिस पिन पे वोल्टेज आते हैं उसके साथ वाली ग्राउंड हो गई और उसके साथ वाली जो पिन है वहाँ पे आती है ग्राम। मेन आईसी की तरफ से थोड़ी सी बारीक सी आवाज़ आती है। तो जहाँ पे ग्राम आती है ना, वहाँ पे आपने इस पिन को लगाना है। कोई भी लोहे की चीज़ ले लें या हाथ से भी आप चेक कर सकते हैं। ऐसे लगाएंगे ना, ऐसे तो आवाज़ आएगी, जैसे कि आप महसूस कर रहे हैं स्पीकर से आवाज़ आएगी। अगर तो इस तरह की आवाज़ आए तो इसका मतलब है कि हमारा आईसी ठीक है और ये जो साउंड सेक्शन है एम्पलीफायर का, जो थोड़ा सा सेक्शन है, ये बिल्कुल ओके है। तो अब हम मज़ीद पीछे जाते हैं कि एम्पलीफायर तो ओके है, तो क्या पीछे से ग्राम नहीं आ रही हमारे मेन आईसी की तरफ से। तो ये लाइन आप देख सकते हैं, यहाँ ग्राम आई। उसके बाद एक कंपेस्टर लगा होता है छोटा सा, उसके ज़रिए से ग्राम आती है, वो यहाँ पे लगा होता है। तो इस तरह हमने पिन बाई पिन ग्राम चेक करते जाना है। जहाँ पे ग्राम ना आए वहाँ पे हमारा प्रॉब्लम होगा। यहाँ भी आप देख सकते हैं, यहाँ तक ओके है, यहाँ भी ग्राम आ रही। यहाँ तक हमने चेक कर लिया है, ट्रैक कर लिया है। तो यहाँ तक हमारा सिस्टम ओके है। तो ग्राम चेक करने का एक और भी बहुत प्यारा तरीका है कि आप एक छोटा सा स्पीकर लें, स्पीकर की एक वायर को आप ग्राउंड कर दें और जो दूसरी वायर बचेगी उससे भी आप ग्राम चेक कर सकते हैं। बारीक सी आवाज़ आएगी, चेक कर सकते हैं। ये देखें, हमने इसकी एक वायर को ग्राउंड कर दिया है। ग्राउंड पे आप कहीं भी लगा सकते हैं, केबल वाली जहाँ पिन लगती है वहाँ भी ऊपर वाले हिस्से पे लगा सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ अगर हमारी ग्राम पीछे मेन आईसी से आ रही होगी तो यहाँ बारीक सी आवाज़ आएगी, यहाँ भी आएगी, यहाँ भी आएगी। तो बारीक सी आएगी। स्पीकर को आपको बिल्कुल कान के करीब करना होगा, यहाँ आएगी। लेकिन हमारी यहाँ आवाज़ नहीं आ रही, यहाँ तक नहीं आ रही, यहाँ तक ग्राम नहीं बन रही। तो यहाँ एक प्रॉब्लम है जो हम आपको दिखाते हैं। यहाँ भी एक छोटा सा कंपेस्टर लगा हुआ है जहाँ से ग्राम होकर क्रॉस होकर आगे जाती है। तो ये लाइन आप देख सकते हैं इजीली यहाँ से टूटी हुई है, ये देख सकते हैं आप। ये आगे मेन आईसी को टच होती है, रेजिस्टेंस लगी हुई है और ये यहाँ से होती हुई आप देख सकते हैं। आप ट्रैक कर सकते हैं कि एक लाइन सीधी आईसी के साथ टच होती है। तो ये लाइन जो टूटी हुई है इसी वजह से ही हमारी आवाज़ नहीं बन रही। तो आप सिंपली यहाँ पे कोई छोटी सी बारीक सी वायर लेकर इस लाइन को फिल कर दें। अगर लाइन ठीक हो तो फिर आप कंपेस्टर या रेजिस्टेंस चेक करें। और यहाँ आप देख सकते हैं, आपको सुनाई नहीं देगा लेकिन अब हमारी ग्राम बनने लग गई है। यहाँ तक हमारी ग्राम बनने लगी है और हमारी आवाज़ ओके हो चुकी है। ये कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। अभी हम आपको टीवी ऑन करके भी दिखाएंगे। ये आप सुन सकते हैं, हमारी आवाज़ आ चुकी है। क्योंकि कमाल से अलग जो हो चुकी है बेचारी। उनकी मुलाकात की कोई न कोई वजह जरूर होगी। जरूर होगी वजह। हसन को भी वो वजह जरूर बताई होगी रंग ने। हाँ, जरूर बताया होगा। ठीक है,